Okay, dear students, welcome to all of you. Today we are discussing about the open loop op-amp configuration limitations. On the last term, we study about the open loop configuration, but we have seen that the gain in the open loop configuration is too much high, and the first limitation is that द क्लिपिंग ऑफ द आउटपुट वेव फॉर्म. अगर हमारा गेन ओपेम का बहुत ज्यादा होगा तो डेफिनेटली द आउटपुट विल क्लिप्ड से आउटपुट विल नॉट गेट वी विल नॉट गेट द प्रॉपर आउटपुट एंड इट इज क्लिप्ड लाइक दिस. इस तरह से जो हमको आउटपुट मिलेगा वो हमको क्लिप्ड आउटपुट मिलेगा. तो दैट we should remove such type of problem. Secondly, the open loop gain of the op-amp is not a constant. It varies with the changing temperature and variation in power supply, and bandwidth is very small. So these are not suitable for the AC which have the high frequency range. So these are the two limitations. To overcome these limitations, the feedback is applied in the open loop system. Now, what is the feedback? Feedback refers to taking an output signal or a portion of an output signal and returning it to the system input. अगर कोई हमारा output है उसको हम अगर input में वापस return करते हैं तो that is called the feedback system. Suppose output is here and if we return it, then it is called the feedback system. So feedback can be two type, the positive feedback and negative feedback. So it is the negative feedback. Generally we use the negative feedback. As shown here, the open loop gain is A and the feedback is out from the output is taken and give to the input. In the negative feedback, the input and output are subtracted. That is the negative feedback. Here the error detector is used and that subtract the feedback element taken. जो हमने feedback element लिया है उसको ये subtract कर देगा. किससे? जो हमने output है उससे हमारा ये subtract हो जाएगा. That is happen in case of the negative feedback. And it is the load, that is the output device that is connected. It is the feedback factor beta. That happen in case of the negative feedback. In case of the loop gain of the closed loop system will reduce. जो loop gain होगा वो system का वो reduce हो जाएगा. Because the open loop gain is A, but with using the feedback factor beta, the gain will be reduced. Gain इसका काफी कम हो जाएगा. तो negative feedback with op-amp, if we apply this negative feedback in the op-amp as shown in the diagram, here the output is given to the input. यहाँ पर output है वो input को दिया हुआ है. तो इस तरह से यहाँ पर R2 is the feedback register, R1 is the input register, then the feedback element is decided on the basis of these two register R1 and R2. So that will be R1 upon R1 plus R2, that is the feedback element. Beta is equal to R1 upon R1 plus R2. इससे हमारा ये फीडबैक एलिमेंट है दैट विल डिसाइड. नाउ ओपेम्प विद नेगेटिव फीडबैक में हमारा जो फीडबैक है वो बीटा है, फीडबैक फैक्टर दैट विल बी डिसाइड विद आर वन एंड आर टू. नाउ वी कम टू द इन्वर्टिंग एंड नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर बेसिक. तो बेसिकली द इन्वर्टिंग एम्पलीफायर सर्किट इज शोन हियर. इट इज द इन्वर्टिंग एम्पलीफायर विद ओपेम्प. As shown here, in the inverting amplifier configuration, the non-inverting terminal is grounded
यहाँ पर जो हमारा नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल है वो ग्राउंड कर दिया, इनपुट इज गिवन टू द इन्वर्टिंग टर्मिनल, जो इनपुट है वो इन्वर्टिंग टर्मिनल पर दिया जाता है। इसके बाद जो फीडबैक है दैट इज टेकन फ्रॉम द आउटपुट, आउटपुट से हम फीडबैक ले रहे हैं और दैट इज गिवन टू द दिस इन्वर्टिंग इनपुट। RF इज द हियर फीडबैक रेजिस्टेंस। तो व्हाट विल बी द आउटपुट इन द इन्वर्टिंग टर्मिनल, इन्वर्टिंग टर्मिनल में जो ओपेम का आउटपुट होगा दैट इज द वी आउट, जो यहाँ पर हमने लिखा हुआ है वी आउट इजकल टू वी विल गेट द माइनस RF दैट इज द दिस फीडबैक रेजिस्टेंस अपॉन RIN दैट इज द इनपुट रेजिस्टेंस इनटू Vin, Vin इज द इनपुट वोल्टेज। तो दैट इज द वी आउट ऑफ द ओपन लूप क्लोज लूप इन्वर्टिंग कॉन्फिग्रेशन। एंड वी कैलकुलेट द गेन विल बी A इजकल टू, बेसिकली गेन इज द वी आउट अपॉन वी इन, दैट इज द इजकल टू माइनस RF अपॉन RIN, दैट इज द गेन ऑफ द ओपन। तो इस तरह से हम देखते हैं कि जो हमारा गेन है वो माइनस RF अपॉन RIN होगा इन्वर्टिंग एम्पलीफायर में। माइनस साइन यहाँ पर फेज को इंडिकेट कर रहा है कि जो इनपुट होगा उसके कंपैरिजन में फेज है वो हमारा 180 डिग्री फेज शिफ्ट इस तरह से हमारा होगा, दैट इज इंडिकेटिंग बाय द माइनस साइन। नाउ सपोज वी वांट टू डिजाइन हाउ वी कैन ऑप्ट द वैल्यू ऑफ RF एंड RIN इन द इन्वर्टिंग एम्पलीफायर। तो इसको सपोज हमको एक इन्वर्टिंग एम्पलीफायर डिजाइन करना है फॉर ए गेन A इजकल टू 10 एंड इनपुट वोल्टेज वी इन इजकल टू 1 वोल्ट, then what will be the steps? We know that gain in the inverting amplifier is minus RF upon RIN, here the into VIN, that is the note, that is the minus RF upon RIN, because the gain is given and minus is no matter, minus is only indicating the phase 180 degree phase shift. So we can write it 10 इजकल टू RF अपॉन RIN। नाउ व्हाट विल बी द वैल्यू ऑफ, व्हाट विल बी द वैल्यू ऑफ RF? RF इजकल टू 10 एंड RIN, दैट इज द RF। इफ द RIN इजकल टू 1 देन RF विल बी, RF इजकल टू 10 इंटू 1 इजकल टू 10 किलो ओम। तो अगर हम 1 किलो ओम का RIN ऑप्ट कर लेते हैं तो RF हमारा 10 किलो ओम होगा। तो इस तरह से अगर हमारा RF 10 है, RIN 1 है, नाउ गेन विल बी 10। तो डिजाइन का मतलब होता है टू फाइंड द वैल्यू ऑफ फीडबैक एलिमेंट RF, इसकी वैल्यू को कैलकुलेट करना और RIN की वैल्यू को कैलकुलेट करना, दैट इज कॉल्ड द डिजाइनिंग ऑफ दी ओपेम। इस तरह से हम इस ओपेम को डिजाइन कर सकते हैं। नाउ कम टू द नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर। जो हमारा नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर होता है उसका हमारा जो गेन है, नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर के सर्किट में हम क्या करेक्शन करते हैं, द इफ वी सी द सर्किट डायग्राम ऑफ द नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर दैट वी कैन मेक लाइक दिस माइनस प्लस। माइनस टर्मिनल इज ग्राउंडेड विद द इनपुट, दैट इज ग्राउंडेड, इसको हम ग्राउंड कर देते हैं माइनस टर्मिनल को, एंड द आर इन इज द इनपुट रेजिस्टेंस यहाँ पर हमने दे दिया, हियर इज द फीडबैक रेजिस्टेंस आर एफ दैट इज गिवन, एंड आउटपुट इज द वी ओ, ये हमारा वी ओ आउटपुट हो गया। तो इस तरह से हम देखते हैं कि जो हमारा RF है दैट इज द सच टाइप ऑफ अरेंजमेंट इज मेड।
Now we can see here that input is applied at the non-inverting terminal. यहां पर जो हमारा इनपुट जाएगा वो नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल VN पर हमारा इनपुट अप्लाई होगा. तो इस तरह से वी कैन ऑब्जर्व, हम देख सकते हैं कि जो हमारा ओप एम्प है ये वाला नॉन इन्वर्टिंग, तो इसमें जो हमारा आउटपुट आएगा वी आउट दैट विल बी इक्वल टू 1+RF अपॉन आर इन इंटू इनपुट दैट इज द वी इन दैट विल बी द आउटपुट. और गेन विल बी ए इक्वल टू वी कैन से दैट इज द वी आउट अपॉन वी इन अपॉन इक्वल टू 1+RF अपॉन आर इन. तो जो हमारा इस तरह का ओप एम्प होगा नॉन इन्वर्टिंग में उसका हमारा गेन हो गया 1+RF अपॉन आर इन. अगर अब हमें वही ओप एम्प डिजाइन करना है जिसका हमको गेन तो 10 लेना है, इनपुट हम 1 वोल्ट लेना चाहते हैं, वी इन वी वॉन्ट टू टेक द 1 वोल्ट, देन ए विल बी 1+RF अपॉन आर इन. इफ वी पुट द वैल्यू ऑफ ए 10, यहां पर हम 10 पुट कर देते हैं, देन 1+RF अपॉन आर इन. सपोज दैट इज द 9 इक्वल टू RF अपॉन आर इन. अब अगर हम इसको हम ऑप्ट कर लेते हैं आर इन को 1 ले लेते हैं 1 क्लोम, तो जो हमारा आर एफ होगा दैट विल बी 9 क्लोम. तो 10 गेन के लिए इसमें हमें 9 क्लोम का फीडबैक रेजिस्टेंस लेना पड़ेगा. तो वी हैव सीन द इन्वर्टिंग एंड नॉन इन्वर्टिंग कॉन्फिगरेशन ऑफ द ओप एम्प इन द क्लोज लूप सिस्टम. थैंक यू वेरी मच.